गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं आशुतोष अपने यूट्यूब चैनल इनोवेटिव आशुतोष पर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। आज वर्ड फैमिली के 43 जो पार्ट है, इसमें आज हम जानेंगे साउंड ऑफ ए वाई, साउंड ऑफ ई ए टी, साउंड ऑफ ई डबल एल, साउंड ऑफ आई सी ई। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले वर्ड को हम लोग पढ़ते हैं और उससे जो साउंड आएगा ए वाई की उसे हम लोग डिसाइड करेंगे, ठीक है। इस मेथड को हम लोग बोलते हैं इंडक्टिव मेथड। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं। एस ए वाई से, एस ए वाई से, बी ए वाई बे, आर ए वाई रे, एम ए वाई मे, डी ए वाई डे। तो सब में ए की साउंड आ रही थी। इसका मतलब ए वाई से साउंड आती है ए की। ओके, अब देखते हैं। एम ई ए टी मीट, बी ई ए टी बीट, एस ई ए टी सीट, टी आर ई ए टी ट्रीट, एच ई ए टी हीट। देखें ध्यान से, ये जो है ना, ये लॉन्ग ई जो बड़ी ई की मात्रा होती है वह साउंड इसमें आती है ना। तो मीट, बीट, रीट, ट्रीट, हीट, इसका मतलब ई ए टी से जो ईट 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 वह साउंड आ रही थी, तो वो साउंड हो गई ईट। ठीक है, आगे देखते हैं। बी ई एल एल बिल, टी ई एल एल टिल, एफ ई एल एल फिल, एस ई एल एल सेल, डी ई एल एल डेल, एच ई एल एल हिल, एस एच ई एल एल शिल। ओके, तो सब में एल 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 की साउंड आ रही थी, मतलब ई एल एल से जो साउंड आती है वो है एल की साउंड। ओके, एल की साउंड। आगे देखते हैं साउंड ऑफ आई सी ई। डी आई सी डाइस, एम आई सी ई माइस, आर आई सी ई राइस, आई सी ई आइस। सभी के कुछ मीनिंग हैं, बट अभी यहाँ जो रीडिंग कॉम्पिटेंसी है, पठन क्षमता, उसको हम लोग डेवलप करना चाह रहे हैं बड़े बच्चों के लिए, 6 to 8 के लिए। तो ये हो गया। इससे सब में जो साउंड आ रही थी वो थी आइस। ठीक है, इसके साउंड सब में आ रहे थे। इसका मतलब ए वाई से ए की साउंड आती है, ई ए टी से ईट की साउंड आती है, ई एल एल से एल की साउंड आती है, आई सी ई से आइस की साउंड आती है। चलिए एक बार रिवीजन करते हैं। से, बे, रे, मे, टे, मीट, बीट, सीट, ट्रीट, हीट, बेल, टेल, फिल, सेल, डेल, हिल, शिल, डाइस, माइस, राइस, आइस। ओके, तो ठीक है बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में नए साउंड के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।